आई लव यू। ओह, तुझे पता है मेरा बाप कौन है? क्यों, तुझे तेरी मम्मी ने नहीं बताया? आज के बाद मुझसे फालतू मत बोलिए। मुझे छूने वाला आज तक कोई पैदा नहीं हुआ, वरना यही मार दूंगा। अरे यार भाई साहब, ढूंढने में इतनी तेज कौन मारे है? हम मारे हैं साले। चलाए ना तो सुअर बना दूंगा तेरे यहीं। भाई साहब जा रही हूँ यार, मैं तो मजाक कर लिया था। अरे भाई आमिर भाई यहाँ कैसे बैठे हो? अरे यार, ये सामने वाला करना है। हाँ, इसमें 2 दिन बाद शादी है, तो मैं सोचू यहीं बैठा रहूं। क्या पता निकलते बढ़ते देखे बार बार मुझे तो दावत कर ही देवे। अबे तो यार आमिर भाई फिर हम भी यहीं बैठे रहे में, क्या पता तुम्हारे जरिए हमारी भी दावत हो जाए। अब साले हम तो जलील ने जबरदस्ती करवा रहे हैं अपनी दावत। तू थोड़ी है जलील। यार दावत के चक्कर में तो हमें भी जलील ही बनना पड़ेगा, ऐसे करता तो कोई है नहीं। यार आमिर 20 रुपए दिए यार। अबे चल बे, मेरे पास खुद बस 500 रुपए। यार दे दे रहा, इमरजेंसी है। अबे जब तुम पे पैसे न होगा तो घर से बाहर क्यों आओ निकल के? क्या करेगा 20 रुपए का? यार मेरे पास 4,980 रुपए हैं, 5,000 हो जाएंगे। छतरी के हिसाब से तो बहुत पैसे। हाँ, दोस्ती कर ले मुझसे। ऐसे देख के साले दोस्ती करेगा। हट, मेरी आओ तो दे दे 20 रुपए यार।